हा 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 हा। साथ मेरे दोस्त, अकेले क्या कर रहे हो? तुम्हारा भाई अभी नहीं आएगा। चलो मैं तुम्हें मोटरसाइकिल चलाना सिखाता हूँ। वो नहीं आएगा। शाबाश, चलो मैं तुम्हें मोटरसाइकिल सिखाता हूँ। हा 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 हा। शाबाश, किक मारो। हा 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 हा। मैं तुम्हारे पीछे बैठ जाता हूँ, इससे तुम्हें डर नहीं लगेगा। हा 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 हा। चलाओ चलाओ। हा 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 हा। वो नहीं आएगा। हा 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 हा। चलाओ, गेर लगाओ। हा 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 हा। शाबाश, गेर लगाओ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आज की इस वीडियो का मैसेज ये था कि बड़ों की मर्जी के बगैर कोई भी काम करना जो है वो आप लोगों के लिए ख़तरे से खाली नहीं है। उम्मीद है कि आज की इस वीडियो का मैसेज जो है वो आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर किया करें और साथ साथ चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर किया करें और बेल आइकन को प्रेस करना भी मत भूला करें। नेक्स्ट वीडियो के लिए इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।